जो बोले स्वनिर्भर सृष्टिकर्ता भगवान वाल्मीकि महाराज की जय। वाल्मीकि शक्ति अमर रहे, वाल्मीकि शक्ति अमर रहे, वाल्मीकि शक्ति अमर रहे, वाल्मीकि शक्ति अमर रहे। सर पहले ते तुहाडा मैं तहे दिल तो धन्यवाद करना चाहता हूँ ते तुहाडे चैनल दा। ये जड़ी आज कॉन्फ्रेंस रखी गई है इस शोभा यात्रा दे रिकॉर्डिंग रखी गई है वाल्मीकि प्रगट दिवस। तो पिछले साल भी सारे नू पता है मोहाली ट्राई सिटी दे विच जिन्ने भी अपने समाज दे इधर समाज दा भाईचारा अपना जुड़ा है अपने नाल वो सारे नू पता है कि भी अपने पिछले साल भी फर्स्ट टाइम शोभा यात्रा कढ़ी सी अपने इतिहास रचया था पिछले साल 2021 च इतिहास रचया जी क्योंकि इस तो पहला किसी ने अज तक ना तो मोहाली के अंदर शोभा यात्रा कढ़ी सी और ना ही किसी की कोई हिम्मत पै रही सी। साडे समाज ने सानू थोड़ा जा सपोर्ट करिया, अदर समाज ने सपोर्ट करिया, जिन्ना भी साडा भाईचारा उन्हें सपोर्ट करिया ते आपां ने पिछले साल सारे ने मिल के रल मिल के शोभा यात्रा कढ़ी सी मोहाली के अंदर। तो इस बार की प्लानिंग है ते कदों कदों मतलब कि तुसीं जिहड़ी आ शोभा यात्रा कढ़न दा प्लान कीता उहदे बारे थोड़ा जिहा। ते जी संडे नूं साडी मीटिंग होई सी उरे पूरे समाज अदर समाज जिन्ना भी भाईचारा सारा उरे आया सी उन्हां दे फैसले दे मुताबिक दोबारा फिर मैनू चेयरमैनी दा अहुदा मिलिया ते मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहुंदा हूँ अपने समाज ते जिहड़े भी मेरा भाईचारा है अदर समाज दा सारिआं दा हत्थ जोड़ के उन्हां दा धन्यवाद करना चाहुंदा। नाले दूजी गल ये है जी जिहड़ा साडा रूट बनिया वह बनिया हैगा अपने चुरहेड़ी तो लेके उरे जगतपुरे नूं होंदे हुए अपना 11 फेस आइसर मोहाली दी लाइटा ते एयरपोर्ट चौंक तो बाखरपुर जाके समाप्ति होनी है। डेट साडी होगी जी 2 तारीख संडे पै रहा जी ते अपना 10वां महीना 2 तारीख संडे दा दिन है 10वां महीना 2022 नूं जी। ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰਾਈ ਸਿਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਚਾਹੇ ਜੀਰਕਪੁਰ ਜਾਂ ਡੇਰਾ ਵਸੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮੋਹਾਲੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਸਾਡੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਦਿਨ ਦੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਮਾਜ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਤਲਬ ਭਾਗ ਲੈ ਸਕੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਾਕੀ ਰੂਟ ਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰੀਕਾਂ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਤਰੀਕਾ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਆਪਾਂ ਨੇ ਵੈਸੇ ਤਾਂ 4 ਤਰੀਕ ਫਿਕਸ ਕਰੀ ਸੀ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਜ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅਦਰ ਸਮਾਜ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਭਾਈਚਾਰਾ ਹੈ ਹਰੇਕ ਬੰਦਾ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਜੋਬ ਕਰਦਾ ਹੈ ਦਿਹਾੜੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਵਾਲੇ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਗਲਵਾਰ ਦੇ ਦਿਨ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਸੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਨੇ ਜੀ ਦਿਨ ਸੰਡੇ ਦਾ ਚੁਣਿਆ ਨਾਲੇ 2 ਤਰੀਕ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ 10ਵਾਂ ਮਹੀਨਾ 2022 ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਰੂਟ ਬਣੂਗਾ ਉਹ ਝੁਰੇੜੀ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜੀ ਅਤੇ ਉਰੇ ਨੂੰ ਜਗਤਪੁਰੇ ਕੰਡਾਲਾ 11 ਫੇਸ ਆਪਣਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੀ ਲਾਈਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਤੇ ਆਈਸਰ ਮੋਹਾਲੀ ਦੀ ਲਾਈਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਫਿਰ ਉੱਧਰ 'ਤੇ ਆਪਣਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਚੌਂਕ ਤੋਂ ਘੁੰਮਦੇ ਹੋਏ ਜੀ ਬਾਖਰਪੁਰ 'ਚ ਇਹ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕ ਜੀ ਦਾ ਮੰਦਿਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਾਡੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਦੀ ਜੀ। ਪ੍ਰਗਟ ਦਿਵਸ ਮੌਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਦੀ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਰੂਟ ਤੋਂ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਯਾਤਰਾ ਗੁਜ਼ਰੇਗੀ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਰਚਿਆ ਸੀ ਇਸ ਵਾਰੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਲਾਨਿੰਗ ਹੋਵੇਗੀ? ਇਸ ਵਾਰ ਦੇਖੋ ਜੀ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਟ੍ਰਾਈ ਸਿਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀ ਸੀ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਹੱਥ ਸਾਡੇ ਉੱਪਰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਵਧੀਆ ਠੀਕ ਠਾਕ ਚਲੋ ਬੜੀ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਕੱਢ ਸਕੇ ਛੋਟੀ ਕੱਢੀ ਸੀ ਪਰ ਇਸ ਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਉਹ ਮਹਾਂ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਬਣਨ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ 'ਚ ਸਾਡਾ ਲੰਬਾ ਬਹੁਤ ਹੈ ਕਾਫੀ ਰੂਟ ਲੰਬਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸੰਗਤ ਜਦ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰੇਗੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਆਵੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ? ਉਸ 'ਚ ਸਰ ਉਸ 'ਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਜੀ ਆਪਣਾ ਲੈਟਰ ਪੈਡ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਵਾਲਮੀਕਿ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਲੈਟਰ ਪੈਡ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ SSP ਨੂੰ DSP ਨੂੰ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਥਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਸੁਹਾਣੇਗਾ ਹੋ ਭਾਵੇਂ 11 ਫੇਜ਼ ਦਾ ਹੋਏ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਕਰਕੇ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਸ਼ੋਭਾ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੰਮ 'ਚ ਸਫਲ ਹੋ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈਚਾਰਾ ਵਾਲਮੀਕਿ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਾਂ ਅਦਰ ਸਮਾਜ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਅਪੀਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋਗੇ ਸਰ? ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਸਮਾਜ ਅਦਰ ਸਮਾਜ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਬਈ ਤੁਸੀਂ 2 ਤਰੀਕ 10ਵਾਂ ਮਹੀਨਾ ਚੁਰੇੜੀ ਪਿੰਡ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹੁੰਚਣਾ ਤੁਸੀਂ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪਿੰਡ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਸਾਰੇ ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨੰਬਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈਗੇ ਆ ਇਸ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ
सारे नूं मैसेज देना चाहते हैं कि भी तुसीं उत्थे पहुंचण दे तुहानूं कोई दिक्कत नहीं होगी, जे किसी नूं कोई दिक्कत परेशानी आती है तो जिहड़ा आपां ने लैटर पैड छापिया होया उहदे उपर चार चार पाँच पाँच नंबर हैगे है, तुसीं कॉल करके पूछ सकते हो। जे किसी नूं भी कोई दिक्कत परेशानी आती है तो मैं हमेशा तुहाडी सेवा च उत्थे ही, चाहे मैं आप आऊँ या अपने मुंडे भेजूँ, तुहानूं उत्थों ही लेके आऊँगे। तो शोभा यात्रा च तुसीं शामिल होना ज़्यादा तो ज़्यादा, तो भगवान वाल्मीकि जी का आशीर्वाद लेना है, तो अपने नाल तुसीं आप भी आना, तो नाले जिहड़े तुहाडे न्याणे निक्के घर परिवार है, माता है, भैणें है मेरी, मैं उन्होंने भी हत्थ बन के बेनती करना चाहता भी सारे ने आना, क्योंकि ये मेरा कल्ले दा प्रोग्राम नहीं हैगा, ये सारे दा भगवान वाल्मीकि जी वो है जिन्होंने सृष्टि रची सी, ते सारे नू पता है। बिलू जी एक आखिरी सवाल है, ताडे तों जिहड़ी यात्रा आएगी ते संगत चलेगी वो पैदल यात्रा होएगी या कोई मतलब कोई कोई श्रद्धालु या संगत चाहती है कि बाइक गड्डियां या कितना वो की प्लान की है वो थोड़ा जो बारे दसो। ओचे जी देखो जिहड़ा साडा प्लान बनया होया है फिलहाल तक, ओचे दी देखो जी गड्डियां भी होगी, ट्रैक्टर ट्रैलियां भी होगी, तो रथ भी होंगे, बैंड बाजे भी होंगे जी, यानी कि बहुत जी अजी चीज़ा अपन ने अदरवाइज करी हुई है। जे साडे किसी भी समाज या भाईचारे नूं या अदर समाज नूं कोई भी दिक्कत परेशानी ना होए, बिल्कुल शांतिपूर्वक ये शोभा यात्रा कढ़ी जाऊगी, तो जगह जगह अपन ने स्टॉल लवाने हैं खाण पीण दे, जे बच्चों या किसी नूं भी कोई भी खाण पीण च या पानी च कोई भी दिक्कत परेशानी ना होए जी। अजी वॉलंटियर्स आपके जो होंगे या आपके जो वॉलंटियर वो कैसे लोगों की सेवा करेंगे, जरा पुलिस से तो आप मदद मांग रहे हो मगर वॉलंटियर्स आपके पूरे एक जैसे को ताड़ी आपके जड़ी सभा बनी है सभा ने कैसे आपके लोगों की मदद करेंगे, कैसे लोगों को बचाने में इतना बड़ा रास्ता है जाने को, तो उनके लिए कुछ आपने प्रिकॉशन या कुछ सिक्योरिटी प्रोसेस रखा है जी तरफ से? बिल्कुल बिल्कुल रखा है सर, उसमें हमारी कम से कम 21 से 31 बंदों की एक टीम बनेगी जो हर एक पॉइंट पे खड़े होंगे, चाहे वो पॉइंट कमाली पिंड का हो या जगतपुरे का हो या चुरेड़ी पिंड का हो या बाखरपुर का हो या अपना ईशर मोहाली की लाइटें हो या 11 फेज की लाइटें हो, हर एक जगह एक बंदा हमारा, एक से दो बंदा पॉइंट पे खड़ा होगा, जो किसी को कोई आने में जाने में कोई दिक्कत परेशानी होगी तो उनको वहाँ उनकी मंजिल तक और शोभा यात्रा के बीच में शामिल करने के लिए हमारी एक टीम गठित होगी जिसमें 21 या 31 बंदे होंगे। सिंह साहब अपना नाम की है तो की कहना चाहोगे शोभा यात्रा में? तरसेम सिंह पिंड नंडियाली मेरा, साढ़े बिलू भाजी जो पिछले साल भी इन्होंने उपराला किया भगवान वाल्मीकि जी के जन्म से शोभा यात्रा कढ़ते हैं हर साल, ये असी इन्होंने नाल बिल्कुल कंधे नाल कंधा ला के शोभा यात्रा च साथ देवांगे, जिथे भी समाज में साड़ी जरूरत होंदी है असी दिन रात समाज के नाल खड़े हाँ, शोभा यात्रा मतलब सफल बनाने वास्ते असी पिंडां च प्रचार भी करांगे ते नाल जिन्ना हो सकता है तन मन तन नाल नाल खड़े हैं। ते जिहड़ी आपां शोभा यात्रा कढ रहे प्रगट दिवस आ रहा उस तों बाद शोभा यात्रा तों बाद कोई प्रोग्राम करन दी या कुछ प्रचार प्रसार करन दी ताकि भगवान वाल्मीकि दा ज़्यादा प्रचार प्रसार हो सके उहदे लई की कर रहे उस तों बाद अगली की अपनी सभा वल्लों की कुछ हो रहा उस च? सर आपां जद साडी शाम नूं शोभा यात्रा की समाप्ति होगी जी उत्थे आपां ना जी अपना एक भंडारे का वधिया प्रोग्राम रख्या होया जिस च प्रवचन भी होंगे जी, जिहड़े साडे धर्म गुरु आउंगे वह भगवान वाल्मीकि जी के बारे बाबा साहब के बारे ठीक है जी अपने हरेक उस चीज़ के बारे बताऊँगे जिस चो शायद नवी पीढ़ी नहीं उपजित है, जिहड़ी समझदी नहीं है पता ही नहीं उन्होंने भी बाबा साहब की सी भगवान वाल्मीकि जी की सी, उन्होंने थोड़ा ज्ञान दोगे तो दसूँगे जिहड़ा अदर समाज भरा भाईचारा साढ़े नाल जुड़िया है, 36 बिरादरी साढ़े नाल चलती है, साडा भाईचारा 36 बिरादरी के नाल है, जेड़े भी इस बारे नहीं जानते उन्होंने इस बारे अवगत कराया जाऊगा, जानकारी दी जाऊगी पूरी, यानी कि आप चाहते हैं कि भगवान वाल्मीकि जी हरेक बंदा पूरे इंडिया से नहीं पूरे वर्ल्ड से, तो वैसे किसी नूं कहण दी या बताण दी लोड़ नहीं हैगी भगवान वाल्मीकि जी कौन सी और क्या उन्हां दा इतिहास सी सारे नूं पता। तो एक मैं गल होर कहना चाहता हूँ कि परसों एक वीडियो वायरल हुई है जिहड़े आम आदमी पार्टी का बंदा है उन्हें साडे भगवान वाल्मीकि जी नूं बहुत ही वर्ड जिहड़े गंदे बोले है, मैं उन्होंने ये कहना चाहता हूँ कि भाई जब तुसीं साडे समाज ते साडे भगवान जी लई चंगा नहीं बोल सकते तो तुहानूं माड़ा बोलण का भी कोई हक नहीं हैगा, तो मैं तुहानूं हत्थ बन के बेनती करना चाहता हूँ कि तुसीं समाज के मूहरे आके अपनी गलती है जिहड़ी वह मान लो फिर आपां तुहानूं माफ भी करूँगे ते तुसीं साडे सरमत्थे दे भी हो, जे तुसीं ये चाहते हो कि मैं नहीं मैं मंत्री हाँ या फिर कोई लीडर है
तो मैं ये कह के बच जूँगा। तो थोड़ी अपनी बहुत गलत बड़ी गलत फहमी है क्योंकि जड़ा तुसी कहा साढ़े भगवान वाल्मीकि जी उन्होंने डाकू ते चोर दस्या है कहते कि भी उन्होंने गीता लिखी सी रामायण लिखी सी भाई तुसी भी उस चीज़ नू पढ़ते हैं। जिस तरह मैं इंटरव्यू दे रहा वह बंदा भी जिहड़ा आम आदमी पार्टी का बंदा वह भी इंटरव्यू दे रहा सी उन्हें इंटरव्यू दे विच जिस तरह अपने भरा बैठे है जिस तरह तुसी मेरे से पूछ रहे हो कि भी तुहाडे नाल कौन कौन बैठे है तो मैं कह सकता हूँ जी ये मेरे साढ़े मोंटू भाई है प्रोपर्टी का इन्हों का कम है ये साढ़े सरपंच साहब है तो ये अलीपुर के सरपंच है ये साढ़े डॉक्टर साहब है पैसे तो डॉक्टर है तो इन्हों के मैडिकल वगैरह चलते हैं जी ठीक है तो मैं इन्हें दसन से कोई वो नहीं हर्ज नहीं है पर उन्होंने जवाब यह दिया था कि जी इन्हों तो इन्हों क्या मतलब है तुसी अपनी गल तक गल रखो बई भगवान जिहड़े भगवान जी तो वाल्मीकि जी वो डाकू से उन्होंने रामायण लिखी सी तुसी वो रामायण से गीता भी पढ़ते हैं तो जिहड़े लोग इस तरह की उंगलबाजी चुकते हैं उन्होंने पहले अपने पीढ़ी थले छोटा मतलब गलत है हाँ जी मैं ये कहना चाहता हूँ जी कि जिड़ी उन्होंने टॉपिक रखे है या अपनी अपनी स्पीच दिती है वो अपनी स्पीच वापस ले ते समाज तो माफ़ी मांगे जी मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ उन्होंने हस्तियों पर हाथ मतलब बिल्कुल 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 जी बिल्कुल एक सर जी आप शोभा यात्रा एक होर चीज़ है कि इनू जो लीड कर जी अगवाई कौन कर रहे ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਈ ਪੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੌਣ ਆ ਰਿਹਾ ਸਰ ਇੰਨਾ 'ਚੋਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਹਲੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਈ ਪੀ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕੋਈ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੈ ਵੀ ਆਈ ਪੀ ਬਾਰੇ ਹਮਨੇ ਕੁਛ ਹਲੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਜੀ ਜਾਂ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਈ ਪੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ ਵੀ ਬੁਲਾਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਬਣੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਮਾਜ ਤੋਂ ਹੀ ਨੇ हरेक पूरे पंजाब नूं पता होगा किसी नूं कोई आपां नूं सफाई देने की लोड़ नहीं है जी पर आपां ये चाहते हैं आपां इस बार सोच रहे भी जो लीडर आपां बुलाऊंगे तो वह मौके की गल है नहीं तो आपां जिहड़े साडे धर्म गुरु है या कोई बुजुर्ग होगा जिहड़ा 80-90 साल का है आपां उन्हां ते भी शुभारंभ रिबन कटा के करा सकते हैं जी।